بزرگا، مداو، بھائی اور بہنوں، کبیر صاحب جنہوں نے بہت کچھ روحانیت کے بارے میں کہا، کبیر صاحب جو ایسے سمے میں آئے جبکہ انسان ایک دوسرے کے ساتھ لڑ بھڑ رہا تھا، ایک ایسے سمے جب کہ انسان اپنے آپ کو بھول چکا تھا، اس میں آ کے کبیر صاحب نے بہت کچھ لکھا، بہت کچھ کہا، بہت کچھ سمجھایا، تاکہ انسان چاہے اس سمے رہ رہا ہو چاہے بعد کے سمے میں آئے، اس کے لیے ایک بلو پرنٹ سب وہ چھوڑ گئے ہیں جس کے ذریعے ہم اپنی منزل کی اور بڑھ سکتے ہیں۔ ہم سب زندگی کے مقصد کو پانا چاہتے ہیں، ہم سب اس دھرتی پر آ کر پربھو کی جانکاری پاتے ہوئے، ان کا پیار انوبھو کرتے ہوئے اپنی منزل کی اور بڑھنا چاہتے ہیں۔ یہ تو ہمیں چھوٹی سی عمر سے ہی سمجھ میں آنا شروع ہو جاتا ہے کہ یہ سرشٹی کسی کے بہانے میں چلتی ہے، کہ یہاں پہ چیزیں اپنے آپ ہی نہیں ہوتی، کوئی طاقت ہے، کوئی پاور ہے جس کے کنٹرول میں سب کچھ ہوتا ہے۔ اگر آپ سوچیں کہ اتنے پلانٹس ہیں اور کوئی ایک کے آس پاس گھوم رہا ہے، کوئی دوسرے کے آس پاس گھوم رہا ہے، کوئی تیسرے کے آس پاس گھوم رہا ہے، اور لاکھوں کروڑوں سالوں سے گھوم رہے ہیں اور ان کی ٹکر نہیں ہوتی، ان کا ایکسیڈنٹ نہیں ہوتا، تو وہ طاقت جس نے یہ سب بنایا ہوگا اس کی کتنی سمجھ ہوگی، یہ اس کی جانکاری کچھ نہ کچھ انسان کو ہونی شروع ہو جاتی ہے۔ وہ بنانے والا جس نے سرشٹی رچی، جس نے صرف یہ دھرتی ہی نہیں، یہ آسمان ہی نہیں، یہ ستارے ہی نہیں، یہ چندرما ہی نہیں، یہ سورج ہی نہیں، لیکن اور بہت کچھ بنایا، جس نے صرف یہ پنڈ کا دیش ہی نہیں، اس کے آگے بھی بہت سے دیش بنائے، اس طاقت کی جانکاری ہم کیسے پائیں؟ یہ سوال نیا نہیں، صدیوں سے چلتا آ رہا ہے۔ ہم انسان ہیں، انسان ہونے کے ناطے الگ الگ طریقے ڈھونڈتے ہیں جس کے ذریعے کہ ہم کچھ کھوج پائیں، اور اس کھوج کو پانے کے لیے ہم جتنی ہماری سمجھ ہوتی ہے اس لحاظ سے چیزوں کی جانکاری پانی شروع کرتے ہیں۔ ہم سب کے سسٹم بنے ہیں اس دنیا کی جانکاری پانے کے، وہ سسٹمز سکولنگ کے تھرو ہے، سکولوں میں ہمیں وہ سب سکھایا جاتا ہے جو کہ لگتا ہے کہ ہمارے لیے ضروری ہے اس دھرتی کے اوپر جینے کے لیے۔ بھاشائیں ہمیں کیوں پڑھائی جاتی ہیں؟ کہ ہم ایک دوسرے کو سمجھ پائیں، اپنے دل کا حال بیان کر پائیں۔ کچھ کام کرنا ہے تو ایک کامن بیس ہو جس کے ذریعے چیزیں آگے بڑھیں۔ باقی سبجیکٹس پڑھائے جاتے ہیں تاکہ جہاں ہم جی رہے ہیں اس دھرتی کی جانکاری ہو، اس میں پرنسپلز کیا ہیں، وہ آہستے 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 انسان کی سمجھ میں آنے شروع ہوئے۔
ये जमीन है, इस पर हम चलते कैसे हैं, हम उड़ते क्यों नहीं? अभी जब मून पर इंसान गया तो वो लग रहा है, जिसको मून वॉक कहते हैं, कि वो उछल रहा है, उसका पैर जमीन पर टिकता नहीं। तो हम लोग तो सब जमीन पर ही बैठे रहते हैं, खड़े रहते हैं, चलते रहते हैं। तो न्यूटन जिसके सिर पर जब एप्पल गिरा तो उसको ख्याल आया कि पेड़ से ये जो सेब गिरा है नीचे गिरा, ऊपर क्यों नहीं गिरा? तो ग्रेविटी के बारे में जानकारी इंसान को होनी शुरू हो गई। आस्ते आस्ते इस दुनिया के विधानों को हम समझने लग पड़े हैं। जो हमारा दिमाग है, ब्रेन, जिसके जरिए इंटेलिजेंस बनती है, जो कि आजकल के टाइम में कहते हैं इंटेलिजेंस क्वेश्चन क्या है, इसका 80 है कि 70 है कि 130 है कि 140 है, जिसे इंसान ये अंदाजा लगाता है कि ये दूसरा इंसान कितना इंटेलिजेंस है। डॉक्टर्स और रिसर्चर्स जो दिमाग की बहुत जानकारी पाने की कोशिश कर रहे हैं, वो बता रहे हैं कि उन्हें सिर्फ 6% दिमाग क्या करता है उसकी थोड़ी सी समझ है। जो 94% जो 94% दिमाग है वो क्या करता है किसकी समझ में नहीं है। इसीलिए दिमाग का ऑपरेशन करने में हर एक डॉक्टर बड़ा गंभीर होता है, मुश्किल से करता है, और पहले से कहता है कि हमें एग्जैक्टली में मालूम नहीं कि ऑपरेशन ठीक होगा कि नहीं। बाकी बहुत से ऑपरेशन आजकल तो बाईपास सर्जरी और ट्रांसप्लांटेशन के जो होते हैं उनका सक्सेस रेट बहुत ज्यादा है, लेकिन जब भी दिमाग के साथ कोई ऑपरेशन करना होता है तो पेशेंट को पहले से समझाया जाता है कि ये जरूरी नहीं कि ऑपरेशन ठीक होगा, क्योंकि 94% वहां क्या हो रहा है उसकी किसी को कोई जानकारी नहीं है अभी तक। और ये तो इंसान है, जो लाखों करोड़ों इंसान होते हैं, कितनी रिसर्च चल रही है। तो वो पिता परमेश्वर जिसने इंसान ही नहीं, इंसान, जानवर, मच्छियां, कीड़े मकोड़े, हर एक चीज बनाई, ने सारी सृष्टि रची, अलग अलग प्लैनेट्स बनाए, उसकी जानकारी पाए कहां से? कोई स्कूल तो ऐसा है नहीं कि दिल्ली में हो या अहमदाबाद में हो या शिकागो में हो, क्योंकि हाँ जी यहां जाके एनरोल कर लो और आपको जानकारी मिल जाएगी। हम छोटी सी उम्र से कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं से पाने की कोशिश करते हैं। एक छोटा बच्चा अपने माँ बाप से पाता है, बच्चा सीखता है माँ बाप से उनकी सभ्यता क्या है, उनकी कल्चर क्या है। उंगली पकड़कर माँ उसे चलाती है तो बच्चा चलना सीख जाता है। पिताजी घर में प्रोवाइड करते हैं खाने पीने के लिए तो वो तंदुरुस्त होना शुरू होता है, और माँ बाप की जानकारी से बच्चा बहुत कुछ सीखता है, उनसे पाता है। जैसे ही थोड़ा बड़ा होता है, माँ बाप के साथ अगर उसके भाई बहन होंगे उनसे पाएगा, फिर स्कूल में जाएगा तो फिर टीचर से इंसान सीखता है। जो नर्सरी स्कूल की टीचर है वो नर्सरी स्कूल की लेवल तक ही सिखा सकती हैं। जब मिडिल स्कूल में जाता है बच्चा तो मिडिल स्कूल की टीचर से पढ़ता है, जब हाई स्कूल में जाता है तो हाई स्कूल की टीचर से पढ़ता है। और तरह तरह का ज्ञान उस बच्चे को इस दुनिया की चीजों के बारे में होना शुरू हो जाता है। उसके साथ साथ दुनिया की जानकारी पाने के लिए हम कोई अखबारों से न्यूज सुनते हैं, कोई टीवी से लेते हैं, कोई कंप्यूटर से पाते हैं, कुछ अपने चाचे ताए मामे कोई नेबरहुड में जो बुजुर्ग हैं उनसे सीखते हैं। तो इनसे हम सब चीजें लेते हैं, ज्ञान पाते हैं, कुछ ना कुछ सीखते हैं, और उनको ही हम दाता समझना शुरू कर देते हैं कि वो हमें कुछ ना कुछ दे रहे हैं। तो कबीर साहब इस शब्द के जरिए हमें ये समझा रहे हैं कि देने वालों में से सबसे बड़ा देने वाला कौन है। हम तो लेने वाले हैं, हम तो चाहते हैं हमें कुछ मिले, यहां से मिलता है यहां से ले लेते हैं, वहां से मिलता है वहां से ले लेते हैं। छोटा बच्चा है पहले स्कूल में पढ़ता है तो नर्सरी स्कूल टीचर से लेता है, बड़ा होता है किसी और से लेता है, और बड़ा होता है किसी और से लेता है। तो हम कुछ ना कुछ ले रहे हैं, तो
कबीर साहब हमें ये समझा रहे हैं कि सबसे बड़ा दादा इस धरती में कौन है। क्यों समझा रहे हैं? ताकि अगर हमें कुछ पाना है जो कि सबसे बेहतर है तो हम उस ओर कदम बढ़ाएं। जितना कोई देने वाला होगा वो हमें उतना ही दे पाएगा। अगर किसी के पास 1,000 रुपए हैं एक्स्ट्रा तो शायद हमें 1,000 रुपए तक दे दे, लेकिन 2,000 नहीं दे सकता क्योंकि उसके पास है ही नहीं। जिस पर 2,000 होंगे वो शायद 2,000 तक दे दे, 3-4-5 नहीं दे सकता। जिसके पास करोड़ों अरबों होंगे वो हमें उस लेवल तक दे पाता है। तो कौन सा दाता है जो कि हमें सबसे ज्यादा दे सकता है ताकि हम जो लेने वाले हैं वो सही डायरेक्शन में जाकर कुछ ना कुछ ले पाए। तो कबीर साहब समझा रहे हैं कि जग में गुरु समान नहीं दाता। कह रहे हैं ये पूरे जग में जो हमें कोई गुरु दे सकता है उसके जैसे और कोई दे नहीं सकता। गुरु कौन है, गुरु क्या है, वो हमें क्या देता है, उसकी जानकारी महापुरुषों ने अपने अपने लफ्जों में दी है। गुरु लफ्ज को जब हम सुनने की कोशिश करें, गुरु का मतलब होता है जो अंधेरे से रोशनी की ओर लेके जाए। अंधेरा जिसमें कुछ दिखता नहीं, अंधेरा जिसमें खराबियां ही खराबियां होती हैं, अंधेरा जिसमें सब चीज गुप्त है, उस अंधेरे में हमारी जिंदगी चल रही है। क्यों? क्योंकि हम लोग इस दिमाग को इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं। ये पता ही नहीं कि 94% करता क्या, फिर भी इसकी कोशिश करते हैं। संदर्शन सिंह जी महाराज फरमाते हैं, करे तलाशे जुनू जुल्मते खिरत से कहो, जुनू किरण है, किरण के सिवा कुछ और नहीं। कहते हैं कि हम सब खुशियां और आनंद पाने की कोशिश करते हैं। जुनू की अवस्था वो होती है जिसमें इंसान मस्त हो जाता है। वो आलम जो सदा सदा के लिए रहता है, जो हटता नहीं, जिसमें कि हम प्रेम की जिंदगी में ढल जाते हैं, जिसमें कि हम खुशियों की अवस्था में पहुंच जाते हैं, उसे जुनू की अवस्था कहा जाती है। जहां पे हम आस पास की जो कुछ चीजें हैं उस और ध्यान ना देते हुए ध्यान हमारा खुशियों और आनंद की ओर होता है। तो संदर्शन सिंह जी महाराज समझे कि करे तलाश जुनू के, उस अवस्था को हम सब चाहते हैं। हम सब मस्ती में रहना चाहते हैं, हमें से कोई भी नहीं चाहता कि दुख दर्द से रहे। हम सब तो चाहते हैं कि खुशी हंसी खुशी प्यार मोहब्बत ऐसी जिंदगी जिए। कि करे तलाश जुनू जुल्मते खिरत से को, खिरत इंटेलिजेंस दिमाग को कहा गया, इंटेलिजेंस को। जुल्मते कि ये अंधेरी है। क्यों इंटेलिजेंस को अंधेरी कहा गया है? क्योंकि ये सिर्फ दुनिया की जानकारी की ओर जाती है। इसके जरिए सिर्फ दुनिया की चीजें मालूम होती हैं और हम इस जहां से बहुत आगे कुछ पाना चाहते हैं। अगर इस ध्यान के बारे ही कुछ जानते रहे, पहचानते रहे, इसमें अपने आप को एस्टैब्लिश करते ही पाते रहे तो जिंदगी जो हमें मिली है वो खत्म हो जाएगी और फिर से 84 लाख जिया जून में हम भटकते रहेंगे। तो संदर्शन सिंह जी महाराज भी सुना रहे हैं कि करे तलाश जुनू जुल्मते खिरत से कहो, जुनू किरण है, किरण के सिवा कुछ और नहीं। वो जो मस्ती का आलम है, वो जो आलम है खुशियों का, वो जो आलम है आनंद का, वो क्या है? वो किरण है, वो रोशनी है, वो जागृति है, वो आध्यात्मिक जागृति, स्पिरिचुअल अवेकनिंग है। कौन सी रोशनी? ये रोशनियां नहीं,
ये तो पावर में डाल के कहीं भी ऑन कर लो। वो रोशनी जो हमारे भीतर है, वो रोशनी जो पिता परमेश्वर की रोशनी है, वो रोशनी जो कण कण में समाई है, उसे नूर कहो, शब कहो, कलमा कहो, लाइट एंड साउंड ऑफ गॉड कहो। कि जुनू किरण है, किरण के सिवा कुछ और नहीं, कहते वो रोशनी के सिवा वो अवस्था कुछ और नहीं है। तो हमें उस अवस्था में जाना है और वो इंटेलिजेंस या दिमाग से वहां पहुंच नहीं सकते, क्योंकि जो इंटेलिजेंस है ये मन के दायरे में है। मन एक पिंडी मन होता है, एक अंडी मन होता है, एक ब्रह्मंडी मन होता है। वो ब्रह्मांड से आगे जा नहीं पाता। और जो पिता परमेश्वर को जाना है वो सचखंड में पहुंचना है, वो ब्रह्मांड के कहीं आगे जाना है। तो पिंड और ब्रह्मांड में ही काल का दायरा चलता है। गुरु क्या करता है, इस अंधेरे को जिसमें हम जी रहे हैं उसमें वो रोशनी ले आता है। एक गुफा का वाक्य है। एक गुफा थी, गुफा जमीन के अंदर थी, जमीन के अंदर होते हुए अंधेरे में जीती थी। जिंदगी भर उसने अंधेरा अंधेरा देखा और कुछ देखा नहीं। एक दिन कुछ ऐसा हुआ कि गुफा जमीन के अंदर से निकल बाहर पहुंच गई। जब बाहर पहुंच गई तो उसने बड़ी रोशनी देखी, उसको अलग अलग चीजें दिखी, पौधे मिले, पेड़ मिले, और बाहर बहुत सी चीजें देखी, नेचर की चीजें, बिल्डिंग्स। उन्हें तो कुछ देखा ही नहीं था, अंधेरे में जीती थी। पता लगा सूर्य निकला हुआ है। उन्होंने कहा सूर्य से तो दोस्ती करनी चाहिए। सूर्य की तरफ ध्यान दिया, उसे दोस्ती करनी शुरू करी, सारा दिन सूर्य के अंग संग गुजारा। जब सूर्य ढलना शुरू हुआ तो गुफा ने कहा आज तो मुझे बड़ा मजा आया, मैं तो रोशनी में बहुत सी चीजें देख रही थी, मैंने तो कभी जिंदगी में देखी नहीं। तो उसने कहा ये सूर्य ने तो मुझे पूरे दिन बड़ी सैर कराई, मैं भी इसको अपने घर बुलाती हूँ। तो गुफा ने सूर्य को कहा कि आज आपने मेरे को बहुत सैर कराई, सारा दिन बहुत सी चीजें दिखाई, तो कभी मेरे घर में भी आना। तो सूर्य ने पूछा तुम्हारे घर में आकर मैं क्या करूंगा। तो गुफा ने कहा मैं तुम्हें अंधेरा दिखाऊंगी, तुमने कभी अंधेरा देखा है। सूर्य कहता नहीं मैंने तो कभी अंधेरा देखा नहीं। सूर्य ने कहा कि अंधेरा कैसा होता है। गुफा ने कहा अंधेरा अंधेरा होता है, उसमें ना कुछ दिखता है ना कुछ पता लगता है, कभी यहां ठोकर लगती है, कहां और ठोकर लगती है। सूर्य ने कहा मेरे साथ तो ऐसे कभी हुआ ही नहीं। गुफा ने कहा ठीक है तो मेरे घर में आना, मैं तुम्हें अंधेरा दिखाऊंगी। तो एक दिन सूर्य ने सोचा चलो मैं गुफा में होके आता हूं, देखता हूं कि अंधेरा कैसा होता है। वो जमीन के अंदर गुफा की ओर गया, अंदर जा रहा था तो उसने इधर उधर पूछा गुफा का घर कहाँ है। तो बताया वहां पर रहती गुफा। तो वहां गुफा के पास पहुंच गया, कह गया मैं आ गया हूं, मुझे अंधेरा दिखाओ। तो गुफा हैरान हो गई, वहां पर अंधेरा था ही नहीं। जहां सूर्य पहुंचा वहां रोशनी खुद ब खुद पहुंच गई, अंधेरा खुद ब खुद दूर हो गया। और यही एक गुरु करता है।